बेबी तुम चाय पियोगी क्या? हाँ बेबी बना लो ना, मेरा उपवास है वैसे भी। ठीक है मैं तुम्हारे लिए बना लेता हूँ। अरे बेबी नहीं नहीं मैं बना लूंगी। अरे बेबी मैं बना लूंगा, तुम आराम करो ना। अरे नहीं नहीं बेबी मुझे पाप लगेगा, उपवास में अपना खाना खुद बनाते हैं। अरे बेबी तुम आराम करो, मैं बना लूंगा। नहीं बेबी। अरे बेबी बना लूंगा ना मैं। गद्दारी कर दे। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। यार सुनना, मुझे 500 रुपए देना। मेरे पास पैसे नहीं है बेबी। सच बोल। अरे बेबी तुम्हारी कसम मेरे पास जहर खाने के लिए पैसे नहीं है।